हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका हमारी आज की इस नई वीडियो में। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप कॉपीराइट फ्री साउंड इफ़ेक्ट कहां से डाउनलोड करके अपनी वीडियो में इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों, यदि हम कोई भी वीडियो बनाते हैं, जैसे कि एंटरटेनमेंट हो गई, कॉमेडी वीडियो हो गई या ब्लॉगिंग वीडियो हो गई, तो हमें साउंड इफ़ेक्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है। क्योंकि दोस्तों, यदि हम साउंड इफ़ेक्ट नहीं लगाते हैं तो वीडियो हमारी बोरिंग लगती है। इसीलिए दोस्तों, हमें कॉपीराइट फ्री साउंड इफ़ेक्ट की ज़रूरत पड़ती है। तो दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में वही बताने वाला हूँ कि आप कॉपीराइट फ्री साउंड इफ़ेक्ट कहाँ से डाउनलोड करेंगे। तो दोस्तों, आज मैं आपको 3 ऐसी वेबसाइट बताने वाला हूँ जहाँ से आप कॉपीराइट फ्री साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं और अपनी वीडियो में यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, वीडियो को शुरू करने से पहले आपसे एक गुजारिश है, यदि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो हमारी इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सिंपली दोस्तों, मैं आ चुका हूँ अपने मोबाइल की होम स्क्रीन पर। अब दोस्तों, हमें अपने मोबाइल में क्रोम ब्राउज़र को ओपन करना है। तो चलिए दोस्तों, मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ। क्रोम ब्राउज़र ओपन करने के बाद दोस्तों, हमें यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करना है। सर्च बार पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, अब हमें यहाँ पर सर्च बार में टाइप करना है माई स्टैंड्स। जो मैं बता रहा हूँ दोस्तों, आपको वही टाइप करना है, माई स्टैंड्स। मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ और सर्च कर लेता हूँ। सेम दोस्तों, आपको भी यही करना है। उसके बाद दोस्तों, आपके सामने पहली वेबसाइट दिखेगी, आपको इसी पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, आपके सामने बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट आ जाएंगे। अब दोस्तों, आपको जिस तरीके का भी साउंड इफ़ेक्ट चाहिए वो आप यहाँ से ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों, आपको यहाँ पर ये 3 लाइन दिख रही होंगी, आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों, आपको कैटेगरीज पर क्लिक करना है। कैटेगरीज पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, आपके सामने ढेरों कैटेगरी आ जाएंगी। अब दोस्तों, आप जिस टाइप की भी वीडियो बनाते हो, आप उस टाइप का यहाँ पर साउंड इफ़ेक्ट ले सकते हैं। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर लिखा है साउंड इफ़ेक्ट। मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं दोस्तों, हमारे सामने बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट आ गए हैं। मैं आपको प्ले करके दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, ये हम कॉमेडी वीडियो में यूज़ करते हैं। ये देखिए दोस्तों, और भी बहुत सारे साउंड इफ़ेक्ट हैं दोस्तों, आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, जो कि बिल्कुल कॉपीराइट फ्री हैं। आपको किसी भी तरीके का कोई कॉपीराइट नहीं आएगा दोस्तों। ये देखिए दोस्तों, आपने बहुत सारी वीडियो में ऐसे ही साउंड इफ़ेक्ट सुने होंगे दोस्तों। तो अब दोस्तों, आपको क्या करना है, यहाँ से आपको कैसे डाउनलोड करना है। तो डाउनलोड करने के लिए दोस्तों, मान लीजिए मुझे ये वाला साउंड इफ़ेक्ट चाहिए। तो दोस्तों, इसको डाउनलोड करने के लिए हमें यहाँ पर ये लिखा है पंच साउंड, इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने ये पूरा ओपन हो जाएगा। अब दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर ये लिखा है डाउनलोड MP3, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे, आपके सामने ये ऊपर फाइल डाउनलोड हो चुकी है दोस्तों। तो दोस्तों, ये तो रहा आपका पहला प्लेटफॉर्म जहां से आप कॉपीराइट फ्री बैकग्राउंड म्यूज़िक डाउनलोड कर सकते हैं। अब दोस्तों, मैं आपको सेकंड वेबसाइट पर लेकर चलता हूं। उसके लिए दोस्तों, हमें यहां पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों, हमें यहां पर ये प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों, हमें यहां पर सर्च पर क्लिक करना है। सर्च पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, आपको यहाँ पर टाइप करना है मिक्स किड। तो मिक्स किड और सर्च कर लेना है दोस्तों। जैसे ही दोस्तों आप मिक्स किट सर्च करेंगे, आपके सामने पहली ही वेबसाइट ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों, आपको पहली वेबसाइट पर क्लिक करना है। तो पहली वेबसाइट पर क्लिक करने के बाद दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये पेज ओपन हो गया है। अब दोस्तों, आपको यहाँ पर चाहिए साउंड इफ़ेक्ट। तो साउंड इफ़ेक्ट लेने के लिए आपको यहाँ पर ये वीडियोज़ लिख रहा है, इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर साउंड इफ़ेक्ट पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप साउंड इफ़ेक्ट पर क्लिक करेंगे, आपके सामने ढेर सारे साउंड इफ़ेक्ट ओपन हो जाएंगे। अब दोस्तों, हमें यहाँ पर चाहिए कॉमेडी के लिए साउंड इफ़ेक्ट या फ़नी साउंड इफ़ेक्ट चाहिए। तो हमें यहाँ पर सर्च बार पर क्लिक करना है फ़नी। फ़नी सर्च करके दोस्तों, हमें सर्च कर लेना है। तो जैसे ही दोस्तों हम सर्च करेंगे, तो हमारे सामने ढेर सारे फ़नी साउंड इफ़ेक्ट आ जाएंगे। मैं यहाँ पर एक दो साउंड आपको ओपन करके दिखाता हूँ। ये देखिए दोस्तों, फ़नी साउंड इफ़ेक्ट हैं दोस्तों, बिल्कुल कॉपीराइट फ्री हैं और आपके सामने ढेरों यहाँ पर साउंड इफ़ेक्ट ओपन हो जाएंगे। जैसे ही आप ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे, आपके सामने ढेरों साउंड इफ़ेक्ट आ जाएंगे। आप कोई भी साउंड इफ़ेक्ट यहाँ से ले सकते हैं दोस्तों। अब दोस्तों, बात आई डाउनलोड करने की। तो डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर ये डाउनलोड वाला आइकन दिख रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों, ये ऊपर देख सकते हैं डाउनलोड हो चुका है। तो दोस्तों, ये तो रहा दूसरा तरीका हमें कॉपीराइट फ्री साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड करने का।
अब दोस्तों मैं आपको तीसरा तरीका भी बता देता हूँ। तो तीसरा तरीका जानने के लिए आपको यहाँ पर इस पर क्लिक करना है, फिर दूसरा पेज लेना है। दूसरा पेज लेने के बाद दोस्तों अब हमें यहाँ पर फिर से सर्च बार पर टाइप करना है और हमें यहाँ पर लिखना है पिक्सावे। तो दोस्तों जो मैं लिख रहा हूँ वही आप भी लिख लेना, पिक्सावे। पिक्सावे लिख कर सर्च करेंगे। सर्च करने के बाद दोस्तों हमारे सामने पहली ही वेबसाइट आएगी, उसी पर हमें क्लिक कर लेना है। अब दोस्तों हमारे सामने pixabay.com वेबसाइट ओपन हो चुकी है। अब दोस्तों हमें यहाँ पर फ़नी साउंड इफ़ेक्ट लेना है। तो फ़नी साउंड इफ़ेक्ट लेने के लिए आपके सामने ये ऊपर की तरफ लाइन दिख रही है, या इसको इस तरीके से करना है और आप यहाँ पर देख सकते हैं लिखा है साउंड इफ़ेक्ट, आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों अब दोस्तों आपको यहाँ पर कौन सा साउंड इफ़ेक्ट चाहिए, फ़नी चाहिए, कौन सा चाहिए। तो फ़नी चाहिए तो आपको यहाँ पर फ़नी टाइप कर लेना है। तो मैं यहाँ पर फ़नी टाइप कर लेता हूँ, फ़नी टाइप। अब दोस्तों जैसे ही आप फ़नी टाइप करेंगे तो आपके सामने ढेर सारी कैटेगरी आ जाएंगी, जैसे कि फ़नी साउंड, फ़नी म्यूज़िक, फ़नी साउंड इफ़ेक्ट। तो आपको किसी पर भी क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों आपके सामने ढेर सारे फ़नी साउंड इफ़ेक्ट ओपन हो जाएंगे। आप चाहें कोई सा भी साउंड इफ़ेक्ट यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अब मैं दोस्तों आपको यहाँ पर एक दो साउंड इफ़ेक्ट ओपन करके दिखा देता हूँ। ये देखिए दोस्तों सारे के सारे फ़नी साउंड इफ़ेक्ट हैं, जो चाहें वो आप यहाँ से यूज़ कर सकते हैं। अब दोस्तों आप यहाँ से किस तरीके से इस फ़नी साउंड इफ़ेक्ट को डाउनलोड करेंगे, तो डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पर ये डाउनलोड वाला आइकन दिख रहा है, उस पर क्लिक कर लेना है और ये अब आपके मोबाइल की गैलरी में डाउनलोड होने लगा है। ये देखिए दोस्तों ऊपर डाउनलोड फाइल लिख कर आ रहा है। तो कुछ इस तरीके से दोस्तों आपको फ़नी साउंड इफ़ेक्ट डाउनलोड कर लेने हैं और अपनी वीडियो में इस्तेमाल कर लेने हैं। तो दोस्तों ये सारे साउंड इफ़ेक्ट कॉपीराइट फ्री हैं, आप अपनी वीडियो में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो आपको ये कैसा लगा? वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिए, और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।